मैं आपको दिखाती हूँ अपने घर के पास तोता। चलिए देखते हैं। ये देखिए बहुत सारा तोता है, बहुत ज़्यादा ही। वो भी अर्ली मॉर्निंग जब मैं उठी तो मैं ये देखी, पूरा देख लीजिए साहब। 1 2 3 मतलब काउंट भी नहीं कर सकते। ये पेड़ का पेड़ है, ये तो देखिए उड़ गया। तो इसमें ही तो देखिए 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 उड़ के आया है। इतना सारा तोता मैं पहली बार लाइव अपने घर के पास देख पा रही हूँ। ये है पूरा सुबह कुहासा ही कुहासा, फॉग ही फॉग। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। टिल देन बाय बाय।